हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए एक हेल्पफुल वीडियो लेके आए हैं जिसमें हम बात करेंगे सेफ्टिलिन सिरप के बारे में। इसका उपयोग कब किया जाता है? तो इसका मुख्यतः उपयोग इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए किया जाता है, यानी कि रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अगर आप बार बार बीमार हो जाते हैं, आपको बार बार इन्फेक्शन हो जाता है, बार बार सर्दी जुकाम बुखार आ जाता है, तब आप इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। गले के इन्फेक्शन में इसका उपयोग किया जाता है, टॉन्सिल में भी इसका उपयोग किया जाता है, ब्रोंकाइटिस में भी इसका उपयोग किया जाता है और जख्म को सुखाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। स्किन से रिलेटेड इन्फेक्शन में भी इसका उपयोग किया जाता है। यह एक एंटी इन्फेक्टिव सिरप है, बहुत ही पॉपुलर सिरप है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें।